Good morning, kids. Good morning. How are you all? I am fine. Okay. So, kids, today we are going to start our new chapter. And what is the name of this chapter? Houses We Live In. So, kids, in your previous class, in class 4, you learn about the house and types of houses. You know, na, there are two types of houses. Very good. Kacha house and? Pakka house. You already learned about this chapter in your previous class. Okay. Means kacha house and? Pakka house. Inke baare mein aapne first class mein hi padh liya tha. Okay. In class second, we learn about more houses. Okay. So let's start. Yes. What is the name of chapter? House. Houses we live in. Okay, in this chapter we will learn about different types of houses. Okay, so kids, tell me, why do we need a house? Why do we need a house? हमें house की need क्यों होती है? House क्यों जरूरी है आपके लिए? Wait, yes, Avik. We need a house to live in. It protects us from heat, cold, rain, and bad weather. And it also protects animals and plants. Very good. So, we need a house to live in. Clapping for Avik. He gave me proper answer. Okay. Now. डाउन बेटा वी नीड अ हाउस टू लिव इन. हमें हाउस क्यों चाहिए होता है? रहने के लिए. वी नीड अ हाउस टू लिव इन. इट प्रोटेक्ट अस. हमें हाउस किससे प्रोटेक्ट करता है? इट प्रोटेक्ट अस फ्रॉम हीट, कोल्ड, रेन एंड बैड वेदर. Okay, our house protects us from heat, cold, rain and bad weather. Okay, as you see in the on the screen, there is a picture of a house. Yahan par kiska picture hai? House. Which type of house is it? Is pakka house. Yes, this is the type of pakka house. Okay. What do you see in this house? इस house में आपको क्या क्या दिख रहा है? We see the door. We see the number of windows. बहुत सारे windows हमें यहाँ पे दिख रही है ना? Yes. So, a house protects us from heat, cold, rain and bad weather. And a house also protects us from wild animals and thieves. जो wild animals होते हैं उससे भी हमें house protect करता है. Thieves means चोर, criminals. इन लोगों से भी हमें house protect करता है. Okay. We feel safe and comfortable inside our house. So we feel safe. हमें house में कैसा feel होता है? Okay. When we live inside a house, we feel safe and comfortable. हमें बिल्कुल comfortable feel होता है, safe रहता है, आपको किसी का डर नहीं लगता है. समझ आया? Yes, so why do we need a house? We need a house to live in. We need a house to live in. And it protects us from heat, cold, rain and bad weather. Bad weather means cold, hot. Summer season is very hot. Okay. So जब बहुत ज्यादा hot होता है, बहुत ज्यादा cold होता है और rainy seasons होता है ना, thunderstorms, storms, winds. जब ये बहुत सारी चीजें आपके वेदर में होता है, आपका क्लाइमेट चेंज होता है, तो उससे आपको कौन प्रोटेक्ट करता है?
Yes, your house protect us. Your house protect you. Okay? Clear? Now, you already know about these type of houses? This house is? And this house is? Very good. Now tell me, what is pakka house made up of? What is pakka house made up of? Pakka house kisse banta hai? Wait. Yes, yes. Yes, cement. Wood. Bricks, cement, steel, iron and sand. Pakka house kisse banta hai? Bricks, cement, steel, iron. Okay. और जो पक्का houses की आपकी windows होती है ना, windows and doors, ये किसके बने होते हैं? Glass and wood. Glass and wood. These are made of glass and wood. Wood. Okay? Yes. You know पक्का house is very expensive. पक्का house is very expensive. We need lots of money to made it. इसको बनाने के लिए आपको बहुत सारी मनी की रिक्वायरमेंट होती है. ओके? एंड इट इज नॉट अ स्ट्रॉन्ग हाउस. इट इज अ स्ट्रॉन्ग हाउस. ओके? इट इज अ परमानेंट हाउस. इट हैज नो नीड टू रिपेयर टाइम टू टाइम. इसको टाइम टू टाइम रिपेयरिंग का नीड नहीं होता है. ठीक है? नाउ इफ यू टॉक अबाउट कच्चा हाउस. अ कच्चा हाउस इज मेड अप ऑफ. कच्चा हाउस किसका बना होता है बेटा? मच. वेरी गुड. वेट, वन बाय वन. यस, वुड. यस, क्ले एंड वुड. ओके, एंड ग्रास. गुड. Straw. Yes. So pakka house is made up of mud or clay, wood, grass, straw. This is a. It is a strong house or not? No, it is not a strong house. Okay, it is very cheap. It is very cheap. बहुत ज्यादा सस्ता होता है. ठीक है? It needs repair time to time. इसको time to time repairing का need होता है. समझ में आया? So this is the difference between पक्का house and again पक्का house is made up of. पक्का house is made up of brick. Yes, cement. Sand, iron, very good, wood, okay, and kacha house is made up of mud, clay, wood, grass, straw, okay, pakka house is very expensive, very expensive, and kacha house is very cheap. Kacha house need repair time to time, and pakka house do not repair, do not need repair to time to time. Isko repairing ka need time to time nahi hai. ओके, दिस इज अ स्ट्रॉन्ग हाउस एंड कच्चा हाउस इज नॉट अ स्ट्रॉन्ग हाउस. ओके, क्लियर? यस. नाउ टेल मी वेयर वी फाउंड पक्का हाउस. वेयर वी फाउंड पक्का हाउस. हमें पक्का हाउस कहाँ देखने को
मिलता है? सिटीज एंड कच्चा हाउस विलेजेस. वी फाउंड कच्चा हाउस इन विलेजेस एंड पक्का हाउस इन सिटीज. क्लियर? तो इतना तो आप लोगों ने अपने प्रीवियस क्लास में स्टडी कर रखा है ना. ओके, नाउ लेट्स वी टॉक अबाउट डिफरेंट टाइप्स ऑफ हाउसेस. अब यहाँ हम कुछ डिफरेंट टाइप के हाउसेस के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है. सो अभी हम पढ़ रहे हैं किसके बारे में, किसके बारे में स्टडी करेंगे? वी विल लर्न अबाउट टेम्परेरी हाउसेस. टेम्परेरी हाउसेस, टेम्परेरी हाउसेस में नो दे आर नॉट परमानेंट. दे कैन मूव फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर. आप इनको एक प्लेस से दूसरे प्लेस पर मूव करवा सकते हो. ओके, जस्ट लाइक कारवैन, हाउस बोट, टैंक. दीज आर टेम्परेरी हाउसेस. दीज आर ओके. नाउ स्पीक विथ मी. सम हाउसेस कैन बी मूव फ्रॉम वन प्लेस टू अनादर. कुछ हाउसेस ऐसे हैं जिनको हम मूव करवा सकते हैं. यस, वन प्लेस टू अनादर. वी मूव दीज हाउसेस फ्रॉम वन प्लेस टू अनादर. सच हाउसेस आर कॉल्ड टेम्परेरी हाउसेस. दीज हाउसेस आर कॉल्ड टेम्परेरी हाउसेस. ओके, सो वी विल डिस्कस अबाउट दीज टेम्परेरी हाउसेस. सो फर्स्ट पिक्चर इज ऑफ हाउस बोट. एज यू सीन द पिक्चर, व्हाट इज हाउस बोट? अ हाउस ऑन बोट. व्हाट इज हाउस बोट? अ हाउस ऑन बोट. जब बोट के ऊपर कोई हाउस मेक होता है, दिस इज कॉल्ड हाउस बोट. अब आप हाउस बोट को अगर आप क्या करोगे, ब्रेक कर दोगे. देखो बच्चा, लिसन, लुक एट हियर. हाउस, हाउस प्लस बोट. हाउस प्लस, दिस इज कॉल्ड हाउस बोट. ओके, तो व्हाट इज हाउस बोट? हाउस ऑन बोट. हाउस ऑन, क्लियर? अंडरस्टूड? ओके, सो यू नो वेयर वी फाउंड हाउस बोट इन आवर इंडिया. हमें हमारे इंडिया में हाउस बोट कहां देखने को मिलेगी? कश्मीर एंड केरला. ओके, केरला एंड कश्मीर वी कैन सी दीज हाउस बोट्स. ओके, आप इन हाउस बोट्स को वहां देख सकते हो. ओके, सो लेट्स टॉक अबाउट हाउस बोट. ओके, सो अ हाउस बोट इज अ फ्लोटिंग हाउस. अ हाउस बोट इज अ फ्लोटिंग हाउस. मीन्स ये वॉटर की सरफेस पर फ्लोट करते हैं, ठीक है, तैरते हैं. समझ में आया? सो हाउस बोट्स आर फ्लोटिंग हाउस. हाउस बोट्स आर फ्लोटिंग हाउसेस. ओके, टूरिस्ट विजिट कश्मीर. कश्मीर विजिट इन जम्मू एंड कश्मीर टू एंजॉय देयर स्टे इन हाउस बोट. मतलब वो वहां पर रुकते हैं, हाउस बोट में रुक के वो अपना एंजॉयमेंट कर सकते हैं. टूरिस्ट कौन होते हैं? हु आर टूरिस्ट? टूरिस्ट कौन होते हैं? पीपल हु विजिट फॉर प्लेसेस. जो किसी भी चीज को देखने के लिए जाते हैं, है ना, विजिट करने जाते हैं. ओके, तो टूरिस्ट एंजॉय करते हैं ना हाउस बोट जब कश्मीर वो लोग घूमने जाते हैं. ओके, सो व्हाट इज हाउस बोट? हु विल टेल मी व्हाट इज हाउस बोट? हाउस बोट क्या होता है बेटा? व्हाट इज द मीन ऑफ हाउस बोट?
a house on boat. A house on boat. This is called houseboat. Where we found houseboat? Kashmir and Kerala. Kashmir and Kerala. Beta, Kerala mein bhi milti hai. Okay, houseboats. Okay, now tell me. Name the house which is a floating on the surface of water. Houseboat. Houseboat. Houseboat float on the surface of water. So we called it floating house. We called it floating house. Clear? Understood? Divyan, sit properly, beta. Now, next is wheel caravan. Next is wheel caravan. So, what is caravan? What is wheel caravan? Wheel means? Yes, tires. These are wheels. And caravan. Wheels. House on wheels. House on wheels. Jo house wheels par bana hota hai, which is called caravan. देखो caravan की spelling कितना easy है. Look at here. Cara and van. Or we put here A. So C-A-R car. A. V-A-N van. Cara van. Okay. So what is caravan? A house on wheels. A house on wheels. जैसे houseboat अभी हम समझा था ना, houseboat is house on boat and caravan house on wheels. You see now there is the wheels. How many wheels you see in this picture? Three. अभी आपको कितने दिख रहे हैं? One, two, three. Three wheels दिख रहे हैं ना? But इसमें कितने wheels हैं total? Six. Three इधर है और three other side है. Okay. So some people move from one place to another in search of food and water. कुछ लोग ना move करते हैं, क्यों? Food और water की तलाश में, है ना? खाने की तलाश में, water की तलाश में, ठीक है? So they are known as nomads. They are called nomads. Nomads means जो people एक प्लेस से दूसरे प्लेस के लिए, एक प्लेस से दूसरे प्लेस में मूव करते हैं. क्यों मूव करते हैं? इन सर्च ऑफ फूड एंड वाटर, खाना और पानी. इसके लिए वो लोग एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे जाते हैं, ठीक है? बट जो लोग घूमने, कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो कारावान में बैठ के घूमने भी जाते हैं, ठीक है ना? उनको भी नोमैड्स बोलते हैं, ठीक है? और जो लोग फूड और वाटर के लिए जाते हैं सर्च करने के लिए, वो भी नोमैड्स होते हैं, ठीक है? समझ में आ गया? सच पीपल लिव इन हाउसेस ऑन व्हील्स. तो ये जो नोमैड्स होते हैं, ये कैसे हाउसेस में रहते हैं? हाउस ऑन व्हील्स. जिस हाउस के नीचे व्हील्स होते हैं, ये लोग उस हाउस के अंदर रहते हैं. हाउसेज ऑन व्हील्स कॉल्ड कारावैन. तो आपसे पूछ सकते हैं क्वेश्चन ये वाला, व्हाट इज कारावैन? व्हाट इज कारावैन? हाउस ऑन व्हील. हाउस ऑन व्हील. हु लिव इन कारावैन? हु लिव इन कारावैन? कारावैन में कौन रहते हैं? नोमैड. नोमैड आर द पीपल हु मूव from one place to another in search of food and water. Nomads वो people होते हैं जो एक place से दूसरे place पर move करते हैं. Why they move? In search of food and water. In search of food and water.
समझ में आया? तो ये जो नोमैड्स होते हैं ना बेटा, ये कोई पर्टिकुलर हाउस में एक जगह पे नहीं रहते हैं। जैसे हम लोग जयपुर में हमारा हाउस है तो हम लोग वहीं रहेंगे, तो नोमैड्स का कोई परमानेंट हाउस नहीं होता है। दे मूव फ्रॉम वन प्लेस टू अनादर, एक प्लेस से दूसरे प्लेस पर मूव करते रहते हैं अपने कारावैन में। ओके, एंड कारावैन इज हाउस ऑन व्हील्स। क्लियर? समझ में आया? ओके, नाउ नेक्स्ट इज टेंट। नेक्स्ट इज ओके किड्स, आपको पता है टेंट कौन यूज करता है? यस, पीपल हु गो फॉर कैंपिंग। यस, सो माउंटेनर्स एंड कैंपेनर्स यूज टेंट। ओके, सो दिस इज अ टेंपरेरी हाउस। यस, ओके, सो किड्स लुक एट हियर, सम हाउसेज आर मेड ऑफ कैनवास, सम हाउसेज आर मेड ऑफ कैनवास। तो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ कैनवास हियर? यहाँ पर कैनवास का क्या मीनिंग होता है? यहाँ पर कैनवास का मीनिंग है क्लोथ। व्हाट इज द मीनिंग ऑफ कैनवास? क्लोथ। अ हाउस मेड ऑफ कैनवास इज कॉल्ड टेंट, इज कॉल्ड। अभी आपने रीड किया, लिसन लुक एट हियर, लास्ट बेंच पे अटेंशन इन द क्लास। हाउस ऑन व्हील्स इज कॉल्ड, हाउस ऑन व्हील इज कॉल्ड हाउसेज ऑन व्हील्स। टायर्स पे जो हाउस बने होते हैं उनको क्या बोलते हैं बेटा? कारावैन। एंड हाउस ऑन बोट, हाउस ऑन बोट इज कॉल्ड, एंड द हाउस मेड ऑफ कैनवास। जो हाउस कैनवास मीन्स क्लोथ का बना होता है, मीन्स रुको बेटा, ये जो कैनवास होता है ना, ये स्पेशल टाइप ऑफ क्लोथ है, एक स्पेशल टाइप का क्लोथ होता है जिससे टेंट बनते हैं। समझ आया? क्लियर? तो ये वॉटर प्रूफ होते हैं ना? यस, तो दे आर कॉल्ड टेंट्स, दे आर कॉल्ड टेंट्स। क्लियर? दे आर इजिली फोल्डेड एंड कैरिड अलॉन्ग। आप इनको इजिली फोल्ड कर सकते हैं एंड इजिली कैरी करके लेके जा सकते हैं अपने साथ, वन प्लेस टू अनादर प्लेस। ओके, अगर आपको एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे जाना है, यू कैन कैरी इट। ओके, दे आर वेरी इजी टू पुट अप। बेटा ये टेंट होते हैं, इनको आसानी से उठा, मतलब आप इजीली इनको कैरी कर सकते हो, उठा सकते हो, है ना? व्हाई आर यू स्टैंड अनीशा? ओके, वेट फॉर सम टाइम, सिट डाउन बेटा। सच टेंट्स आर यूज्ड बाय माउंटेनर्स एंड कैंपर्स। तो ये जो टेंट जैसे हाउसेस होते हैं, ये टेम्परेरी हाउस है, इनको कौन यूज करता है? माउंटेनर्स एंड कैंपर्स। तो माउंटेनर्स पीपल हु गो टू माउंटेन्स, जो माउंटेन्स पे जाते हैं, हु क्लाइम द माउंटेन्स, जो माउंटेन्स को चढ़ते हैं, तो वो टेंट्स का यूज करते हैं। कैंपर्स ये लोग यूज करते हैं जो कैंपिंग करने जाते हैं, तो वो लोग भी क्या करते हैं? टेंट्स का यूज करते हैं। ओके, अंडरस्टूड ऑल ऑफ यू? ओके, नाउ टेल मी विच हाउस इज मेड ऑफ कैनवास? Which, yes, tent. Which house is made up of canvas? Tent. Yo, very good. Which house is easy to carry? Tent. Tent. Very good. Clear? Huh? Understood about tent? So, temporary houses. We will learn about three temporary houses. First is houseboat. Second is wheel caravan. And third is tent. These are temporary houses. These are temporary houses. Now tell me the name of temporary houses. Houseboat, houseboat,
very good. Understood? Okay, now. Now, these are special house. Igloo is not a temporary house. This is a some special type of houses which is made in a special region or a special area. Kuch special area wise bhi houses made hote hain. Okay? इनको स्पेशल ये आपको स्पेशल जगह पर ही देखने को मिलेगा जो इनका पर्टिकुलर रीजन है वही मिलेंगे ठीक है जैसे डेजर्ट एरिया में आपको इग्लूज मिल सकते हैं डेजर्ट में मिल सकता है इग्लू नो मिल सकता है डेजर्ट में हाँ इस डेजर्ट स्नोइंग एरिया डेजर्ट में स्नो होती है क्या नहीं ना तो हमें वो इग्लूज मिलेंगे No, हमें वहां these igloos are found where which are snowing areas. Area that are they receive lots of snow, freezing areas. Okay, where we found igloos. Okay. So let's discuss these special houses. Okay. Some houses are, speak with me. Some houses are made according to the place where they are located. They are located means जहां पर वो मिलते हैं ओके अंडरस्टूड ऑल ऑफ यू ओके सो नाउ किड्स स्पेशल हाउसेज आर स्टिल्ट हाउस एंड इग्लूज स्टिल्ट हाउस इग्लूज दीज आर स्पेशल हाउस विच वी फाउंड इन स्पेशल रीजन ठीक है जैसे इग्लूज आपको स्नोइंग एरियाज में मिलेंगे और स्टिल्ट हाउस द एरिया दैट रिसीव्स हैवी रेनफॉल जहां पर बहुत ज्यादा रेनफॉल होता है वहां आपको स्टिल्ट हाउस देखने को मिलते हैं क्लियर ओके सो लेट्स वी टॉक अबाउट Igloo. Let me talk about igloo. As you see the picture of igloo. So igloo is made up of snow. Igloo is made up of snow. ठीक है ये जो igloos होते हैं वो snow के बने हुए होते हैं ठीक है क्योंकि ये places बहुत ज्यादा freezing area में आते हैं यहाँ पर बहुत ज्यादा आइस होती है बहुत ज्यादा स्नो होती है दे रिसीव लॉट ऑफ स्नो ओके सम पीपल लिव इन हाउसेज मेड ऑफ स्नो कुछ हाउस कुछ लोग कहाँ रहते हैं वो जो हाउस स्नो से बना होता है जिसको आप इग्लू बोलते हैं यहाँ रहते हैं और इन पीपल को बोलते हैं एस्किमोस क्या बोलते हैं एस्किमोस जैसे कारावैन में नोमैड्स रहते थे ना वैसे ही इग्लूज में जो पीपल रहते हैं दे आर कॉल्ड एस्किमोज ओके दीज हाउसेज आर कॉल्ड इग्लू दीज हाउसेज आर कॉल्ड हाउस मेड अप ऑफ स्नो इज कॉल्ड हाउस मेड अप ऑफ स्नो इज कॉल्ड इग्लू हाउस मेड अप ऑफ स्नो इज कॉल्ड वेरी गुड Such houses are made in areas where it is snow a lot. जहां पर बहुत ज्यादा स्नो होती है आपको ऐसे एरियाज में ही ये इग्लूज देखने को मिलेंगे ठीक है डेजर्ट में स्नो होती है वहां पर आपको इग्लूज नहीं मिलेंगे वेट नाउ Next is still house. Next is so now tell me a house made up of snow called
What we call the house made of snow? Igloo. House made of snow is called? Igloo. Now, stilt house. Now, let's talk about? Start karein. Okay. Stilt houses are made in areas that are generally flooded during rain. तो बेटे ये जो स्टिल्ट हाउस है वो वहां मिलते हैं जो जहां पर ज्यादा हैवी रेन होती है और हैवी रेन की वजह से वहां पर फ्लोट्स आ जाते हैं. फ्लोट में बाढ़ आ जाती है. ठीक है, अगर ये लोग बिल्कुल नीचे अर्थ की सरफेस पर होंगे तो ये भी वाटर के साथ में फ्लो कर जाएंगे, वाटर के साथ में डिस्ट्रॉय हो जाएंगे. ठीक है, तो अपने हाउस को प्रोटेक्ट करने के लिए वहां के लोग स्टिल्ट हाउस मेक करते हैं. ठीक है, ये हाउसेस जो है ऐसे पोल्स पर बने होते हैं. आपको पोल्स दिख रहे हैं, वुडन पोल्स. दीज आर वुडन पोल्स, लुक एट हियर. ओके, तो ये वुडन पोल्स के ऊपर इन हाउसेस को मेक किया जाता है. ठीक है, अ स्टिल्ट हाउस स्टैंड्स ऑन अ सेट ऑफ वुडन पोल्स. वुडन पोल्स ये जो आपको दिख रही है ना यहाँ पर स्टैंडिंग पिलर्स, वुडन पिलर्स दिख रहे हैं. ठीक है, तो जो वाटर होता है वो नीचे से ही फ्लो करके चला जाता है और आपका जो अपर एरिया होता है जहाँ हम रहते हैं वो बिल्कुल सेफ रहता है. ठीक है, तो ये वाटर में मर्ज नहीं होता है. क्लियर. नेक्स्ट इज इट इज क्वाइट हाई अबव द ग्राउंड. तो ये जो स्टिल्ट हाउस होते हैं ये ग्राउंड से थोड़ा ऊपर की साइड में होते हैं क्योंकि यहाँ पर हमने क्या बना दिए हैं, स्टिल्ट. और स्टिल्ट होते क्या है, क्यों इसका नेम स्टिल्ट है, क्योंकि इसके पास वुडन पोल्स हैं. इन वुडन पोल्स को स्टिल्ट बोलते हैं. ठीक है, दिख रहे हैं आपको. हाँ, तो इनकी वजह से इस हाउस को स्टिल्ट हाउस बोलते हैं. क्लियर, इज इट क्लियर. नेक्स्ट, हाउस विथ स्लैंटिंग रूफ. हाउस विथ स्लैंटिंग, ओके, आपको दिख रहा होगा जैसे इसमें, लुक एट हियर, चेक द रूफ ऑफ दिस हाउस. स्नो से तो है, स्नो तो है इसमें, बट इट हैड स्लैंटिंग. स्लैंटिंग है ना, स्लैंटिंग कैसे है, देखो लाइक दिस, इस टाइप के है ना आपकी रूफ. तो ये स्लैंटिंग क्यों होती है यहाँ की रूफ, हाउसेज विद स्लैंटिंग रूफ. तो ये उन प्लेसेस पे होती है जैसे हिली एरिया जहाँ पर स्नोइंग होती है. ठीक है, तो इजीली जो स्नो है वो स्लाइड डाउन करके नीचे चली जाए. ठीक है, और हाउस की रूफ डैमेज ना हो. सो इन प्लेसेस वेयर इट रेन्स और स्नो, ऐसे प्लेसेस जहां पर रेन्स ज्यादा होती है, जहां पर स्नो बहुत ज्यादा होती है, दीज हाउसेज हैव स्लैंटिंग रूफ्स. ऐसे हाउसेस के पास कैसी रूफ्स होती है, स्लैंटिंग रूफ्स, टू अलाउ द रेन और स्नो टू फॉल डाउन. मींस स्नो और वाटर, जो हमारा रेन वाटर होता है वो आसानी से इजीली स्लाइड डाउन करके नीचे चला जाता है. ठीक है, यहाँ देखो आपको दिख रही है यहाँ पे स्नो, हाँ दे फॉल डाउन ना, बिकॉज दीज हाउसेज है स्लैंटिंग रूफ्स. ओके, क्लियर, अंडरस्टूड. नाउ नेक्स्ट इज कीपिंग द हाउस क्लीन. सो टेल मी द नेम ऑफ स्पेशल हाउसेज, टेल मी द नेम ऑफ स्पेशल हाउसेज, इग्लूज, स्टिल्ट हाउस एंड हाउसेज विद स्लैंटिंग रूफ. दीज आर स्पेशल हाउस एंड टेम्परेरी हाउसेज, व्हाट आर द नेम ऑफ टेम्परेरी हाउसेज, हाउसबोट, व्हील कैरावैन, टेंट. वेरी गुड. ओके, नाउ कीपिंग द हाउस क्लीन. अब अपने हाउस को आपको कैसे क्लीन रखना है. ठीक है, तो थोड़ा सा हम इसके बारे में स्टडी कर लें. ओके,
We should look after our house and keep it clean. हमें अपने हाउस को कैसे रखना है? बिल्कुल नीट एंड क्लीन. वी शुड कीप द थिंग्स एट देयर प्रॉपर प्लेसेस. तो आपको अपने हाउस में जितनी भी थिंग्स होती है उनको प्रॉपर प्लेस में रखना होता है, ठीक है? उनको फैलाना नहीं चाहिए थिंग्स को. ओके, वी शुड थ्रो गार्बेज इन द, ऑलवेज थ्रो द गार्बेज इन द, हमेशा गार्बेज कहां आपको डालना है? यस, ऑलवेज थ्रो गार्बेज इन द डस्टबिन. नाउ यूज द क्लोथ टू डस्ट द डोर्स, विंडोज एंड फर्नीचर. हमेशा एक डस्टर या फिर क्लोथ का यूज करना चाहिए. अपने जितने भी आपके घर में जितने भी डोर्स हैं, विंडोज हैं, फर्नीचर है, इनको इनकी डस्टिंग के लिए, ठीक है? क्या यूज करेंगे? वी यूज क्लोथ. ओके, टू डस्ट द डोर्स, विंडोज एंड फर्नीचर. यूज द टॉयलेट ब्रश, ऑलवेज यूज टॉयलेट ब्रश एंड लिक्विड टॉयलेट क्लीनर. लिक्विड टॉयलेट क्लीनर टू क्लीन द टॉयलेट. टॉयलेट क्लीन करने के लिए आपको टॉयलेट ब्रश और लिक्विड टॉयलेट क्लीनर का यूज करना चाहिए. ओके, इससे आपका जो हाउस है वो जर्म्स फ्री रहेगा. ओके, अगर आपके हाउसेस में जर्म्स होंगे देन यू फॉल सिक, आप बीमार हो जाओगे, आपके पास आप बहुत ज्यादा डिजीज आ जाएगी. ओके, तो हमेशा आपको कैसे हाउस में रहना है? नीट एंड क्लीन. वी मस्ट टेक केयर ऑफ आवर हाउस. हमेशा हमारे हमें अपने हाउस की टेक केयर करनी है. ओके, क्लियर? सो किड्स, अ टॉपिक इज, अ चैप्टर नंबर 8 इज कंप्लीटेड. ओके, टुमारो वी विल डू द हार्ड वर्क ऑफ दिस चैप्टर. ओके, इन आवर नेक्स्ट क्लास. ओके, एंड यू हैव टू रीड दिस चैप्टर एट योर होम. प्रिया, ओके, गुड बाय बच्चा.